अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम मोहम्मद अरसलान और आप देख रहे हैं एम अरसलान एमसीएम यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज हमारे पास एक मोटर बाइक आई है, चाइना बाइक है। इसके अंदर एक आवाज़ आती है। दोस्तों कस्टमर का कहना है कि एक जंप लगा है जिसकी वजह से ये आवाज़ आने लगी है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं होता दोस्तों, जंप लगने से कोई आवाज़ आ जाए। लेकिन बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि फ़ाल्ट आना होता है, वो तो आना ही होता है। लेकिन इसको देखते हैं, चेक करते हैं आया कि इसका मसला क्या है, किस तरह की आवाज़ है, आपको आवाज़ चेक करवाते हैं। तो चलते हैं हमने काम की तरफ, टाइम ज़ाया किए बगैर। दोस्तों मैं इसे स्टार्ट करूंगा और आपको आवाज़ चेक करवाऊंगा। इंजन से आवाज़ आती है हल्की फुल्की आवाज़, जिस तरह टाइमिंग चैन की होती है, लेकिन उसको जज करेंगे। ये देखें दोस्तों, आप आवाज़ सुने, साउंड इसका। ये दोस्तों इसके अंदर आपने आवाज़ तो सुनी होगी। अब आपको दूसरी साइड से चेक करवाता हूं दोस्तों। ये दोस्तों दूसरी साइड पे आ गया हूं मैं, थोड़ी सी रेस दूंगा, आपको शायद पता चल जाएगा अगर आपको नॉलेज होगा तो। वरना बहुत आसान सा सिंपल सा फॉल्ट को ट्रेस करना होता है, लेकिन ये है कि आप स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो इंशाल्लाह आप ज़रूर फॉल्ट को ट्रेस करेंगे। मैं इस पर यहाँ पर रेस दूँगा, ये देखें। दोस्तों अगर मैं आगे माइक करता हूँ, यहाँ पे तो आवाज़ बहुत कम आती है और यहाँ पे आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है दोस्तों इस तरह की आवाज़, जिस तरह की टाइमिंग चैन होती है दोस्तों। तो दोस्तों आपने क्या काम करना है, सबसे पहले इस आवाज़ को हमने ये तो देख लिया है कि इसमें कोई चीज़ ऐसी वैसी खुली वगैरह नहीं है, लेकिन इसमें आवाज़ कुछ इस तरह की तरीके से आती है जिस तरह कोई चीज़ ढीली या कोई खुल गई हो, लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों। इसमें अगर इसमें खुल जाना था तो दोस्तों ये इंजन कब का बंद हो चुका होना था। लेकिन इसमें दोस्तों स्टेप बाय स्टेप देखेंगे कि इसके दोस्तों टाइमिंग चैन में कोई मसला है या कोई इसका टेंशनर राड के अंदर मसला है दोस्तों इसके टेंशनर राड को हम सबसे पहले खोलेंगे। शायद हो सकता है वो ख़राब हो गया हो, या हो सकता है उसकी गोट वगैरह ख़राब हो गई हो, या हो सकता है टाइमिंग चैन हमारा ढीला हो गया हो काफ़ी ज़्यादा, काफ़ी अर्सा चलने के बाद। तो दोस्तों इस सबसे पहले हम इसके टेंशनर राड को खोलेंगे, उसके बाद हम देखेंगे क्या मसला है इससे आगे। अगर वो सही है तो फिर भी ठीक है, अगर नहीं है तो हम उसको कोई और चीज़ को देखेंगे कि किस में मसला है दोस्तों। ये दोस्तों मैं इसको अपनी जानिब खोलूँगा, ये देखें। यह आपने खोलना है बहुत ही आसान तरीके से, और नीचे आपने कोई चीज़ रख लेनी ताकि आयल वगैरह इसके अंदर ना जाए, या इनके नीचे आयल वगैरह ना गिरे दोस्तों। ये देखें कुछ हमारा आयल वगैरह निकला है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों ये हमारा टेंशनर राड भी खुद ब खुद नीचे आ गया है। जैसे ही मैंने स्प्रिंग को खींचा बाहर, स्प्रिंग को हम इसके अंदर रखेंगे, उसके बाद इसको साफ़ करेंगे दोस्तों। ये हमने एक अदर टाँकी ले लेनी है। सबसे पहले इसको हम चेक करेंगे दोस्तों। सबसे पहली बात तो यह है कि इसके ऊपर जो दाना रबड़ होती है दोस्तों वो नहीं है। दाना रबड़ होना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। अगर हमारी दाना रबड़ के बगैर हमारा टेंशनर राड चलेगा तो वो जो टाइमिंग चैन एडजस्टर यानी कि जिसको हम तोता पत्री बोलते हैं, वो आपस में टच होगी, यानी कि वो टकराएगी बार बार स्पीड में, उसकी आवाज़ होगी। उसके बाद दोस्तों एक और इसमें इधर से देख लेते हैं, जिधर हमने जिस साइड पे ये जो दोस्तों नीचे गोली होती है, ये देखें दोस्तों इसके अंदर गोली भी नहीं है। जो इसके अंदर गोली होती है वो गोली वगैरह नहीं है दोस्तों। अगर इसके अंदर गोली मौजूद नहीं है दोस्तों क्या, तो उसमें फिर आयल तो रुकना ही नहीं है। जब आयल ही नहीं रुकेगा हमारा इसके नीचे, तो हमारा प्रेशर कैसे बनेगा इसको टाइमिंग चैन को दबाने के लिए। तो इसके अंदर गोली होना भी बहुत ही ज़रूरी है। अब ये तो हमारा बेकार हो गया है, ये तो हमारा बेकार हो गया है। लेकिन आपको ये बता दूं कि इसके अंदर गोली होना बहुत ही ज़रूरी है। इसके अंदर गोली होती है, नए को मैं आपको दिखाऊंगा खोल के, उसके अंदर भी गोली होती है, लेकिन इसके अंदर नहीं है। ये हमारा बेकार है, इसके अंदर कोई यानी कि ये बिल्कुल फारिग हो चुका है हमसे, इनके इसके अंदर से हम इससे काम नहीं ले सकते किसी और किसी किस्म का। तो दोस्तों दूसरा दिखाऊँगा मैं आपको। ये आपने कोई अच्छी सी ब्रांड का ये ले लेना है आपने, इसके साथ का टेंशनर राड। ये मैं यहाँ से खोलूँगा, ये देखें दोस्तों ये मैंने फ्रेशली ले लिया है। उसके बाद दोस्तों ये देखें, इसके अंदर तो गोली थी नहीं दोस्तों, ये देखें ये बगैर गोली का है और ये हमारा गोली का है। इसके अंदर हमारी दाना रबड़ भी मौजूद है। तो दोस्तों ये देखें, आपको नज़र आ रही होगी, ये अंदर गोली है।
सिर्फ मैं इसे रिप्लेस करूँगा तो हमारा 100% जो मसला है वो हल हो जाएगा दोस्तों। तो दोस्तों ये हमारा बेकार हो गया, इसको हम साइड पे रख लेते हैं। उसके बाद दोस्तों ये क्या काम करूँगा मैं, जो हमारा स्प्रिंग है इसको साफ़ करूँगा, साफ़ करके दोस्तों अच्छे से। उसके बाद दोस्तों मैं इसे फिटिंग करूँगा ऐसे, जो हमारा गोली वाला हिस्सा है। और इसको जब भी आप अगर फिटिंग करें तो इसमें एयर लगा लिया करें। एक साइड पे एयर आनी चाहिए और एक साइड पे एयर नहीं जानी चाहिए दोस्तों। अगर दोनों साइड पे एयर आएगी और जाएगी तो दोस्तों ये समझ लिए ख़राब है। गोली होने के बावजूद भी ये ख़राब है। इसका चेक करने का तरीका मैं आपको बताता हूँ दोस्तों। ये देखें, ये मैं हवा को खींचता हूँ, जिस तरह हम बोतल वगैरह पीते हैं। अगर मैं खींचता हूँ तो हवा इसके अंदर से गुजरती है। अगर मैं आगे की जानिब लगाता हूँ तो हवा हमारी नहीं गुजरनी चाहिए। देखें, आगे की जानिब हवा होल्ड होगी और पीछे की जानिब हवा क्रॉस होगी। तो ये आपको पता होना ज़रूरी है। ये दोनों साइड से गुजरेगी तो समझ लें आपका टेंशन रॉड ख़राब है। तो ये देखें, आपने कुछ इस तरीके से फिटिंग करना है। उसके बाद इसका बोल्ट लेंगे, जो इसका मखसूस बोल्ट है। ये देखें, नीचे इस जगह पर आप बोल्ट लगाएंगे। फिटिंग बहुत आसान है दोस्तों। जहाँ से हमने निकाला था वहीं पे हमने फिटिंग करना है मेरे दोस्तों। ये देखें, बहुत ही आसान और सिंपल सा तरीका है मेरे दोस्तों। मुझे इतना पता है इंशाल्लाह हमारी 100% आवाज़ गायब हो जाएगी, क्योंकि दोस्तों हमारा पहले ही स्टेप में हमारा फॉल्ट पकड़ लिया था, जिसकी वजह से हमें ज़्यादा परेशानी नहीं बनी। हमने मैग्नेट चैन को भी नहीं खोला, मैग्नेट को भी नहीं खोला, किसी और चीज़ को भी नहीं हाथ लगाया। हमने जस्ट इसी को ही हाथ लगाया था, तो इसी में ही फॉल्ट निकल आया है दोस्तों आपके सामने। अगर आप इस तरह स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो मेरे दोस्तों बिल्कुल बआसानी के साथ फॉल्ट को आप ट्रेस करेंगे। अगर दोस्तों हमारी आपको दिल से वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। किसी नए टॉपिक पे मिलेंगे इंशाल्लाह। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।